कैंपिंग के लिए। वहाँ पिच करूँगा मैं अपना टेंट। आज मैं एक रात यहाँ बिताऊँगा नीचे जंगल में। देखते हैं कैसी रहती है एक रात इस जंगलों के बीचों बीच। चलो जल्दी। शाम भी होने वाली है तो चलते हैं जल्दी और लगाते हैं अपना टेंट इस पहाड़ों के बीचों बीच है। हवा काफ़ी चलती है इस लोकेशन पे, तो मुझे थोड़ा टेंट को मजबूत लगाना पड़ेगा। लोकेशन तो एक नंबर की है और नीचे कुछ गांव, 1 2 3 4 ही घर है। ये किसी और दिन एक वो है लोकेशन, वहाँ भी बनाऊंगा कभी। आज यहाँ ये लोकेशन अच्छी है, टेंट लगा दूंगा। पत्थर भी रखे हैं, थोड़ी लकड़ी भी है, सब कुछ बढ़िया है। और देखते हैं कि मैं आज कैसा रहता हूँ इस जंगलों के बीच में। सबसे पहला काम तो ये है, जैकेट खोलो। सबसे पहले काम इसका सबसे जरूरी काम है। अब ये रहा रामपुरी चाकू। काफ़ी तेज है, अच्छी है, क्वालिटी इसकी अच्छी है। इसको बीच से काटूंगा और ये बनेगा बॉनफायर मेरा। ये रहा फ्रांस का फूल, तो काफ़ी अच्छी चटनी जूस बनता है इसका, काफ़ी अच्छा है। मेरे को काफ़ी पसंद है इसकी चटनी खाना। पर जो अंदर दिख रहा है ना, ये जो अंदर है ये वाइट डंडियों की तरह पतली पतली, इसको नहीं खाते, ये पॉइजन है। One shot kill. ये रहा, ये लकड़ी हो जाएगी जलाने लायक, काफ़ी है। ये नहीं चलते, मैं इसको दूसरी बार यूज़ कर रहा पर है नहीं कामयाब। इससे अच्छा मेरी खोखरी है, देखो। ये चलो एक ट्राई और देख लेता। खड़ जा। ये भी है सूखी लकड़ी, इसको काटूंगा मैं। छोटे छोटे ये हो गए, ये बन गया मेरा किचन। नीचे ऐसा ऐसा, फिर 3 तिरछी डालूंगा, ऐसा ऐसा ऐसा, फिर ऐसे। और कहाँ छोटी छोटी लकड़ियाँ करते हैं कुछ। ये तो कट जाएगा, है सूखा पर टाइम लगेगा, काटना मुश्किल है इसको। अभी जोर से मारूंगा मैं इसको, ऐसे ही। पहले तो मैं मजाक कर रहा था, सीधा निशाना। ये
1 2 3। मजे ले रहे हैं मजे। एक 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12 13 पायलट है इस टाइम। 2 रेडी होने वाले हैं ऊपर। पानी लेने गया था मैं, चलो एक बोतल तो आ गई। खाना बना के सोएंगे बढ़िया। बस सुबह का नज़ारा यहीं से दिखाएंगे आपको, सनसेट और सनराइज। शाम होने वाली है, जल्दी से जल्दी यहीं पिच करूँगा मैं। लाइटों को थोड़ा धूप में रखता हूँ। ये लाइटों को तो मैं बाद में यूज़ करूँगा। फिलहाल साइड में टेंट करते हैं सेटअप। इनको करता हूँ थोड़ा साइड, बढ़िया चलेगी यहाँ। से पूरा जंगल, पूरा है जंगल, द ग्रेट हिमालयस। जो ये मिट्टी है काफी मजबूत है। पहली बात तो ये, इसको डालते हैं अंदर। ये टेंट लगभग पिच हो चुका है। अब करेंगे आग जलाएंगे इसके बाद। अभी थोड़ी देर बाद देखना कितना अच्छा नज़ारा दिखता है यहाँ से, पूरा लाल। इन ग्रेट हिमालयस में ऐसी ऐसी जगह दिखाऊंगा जो आपने कभी देखी ना हो। आपका भी इंटरेस्ट होगा कैंपिंग करने का, मैं आपको वैसी वैसी जगह दिखाऊंगा अच्छी अच्छी। अब बस हुक लगाएंगे और पूरा काम कंप्लीट है। क्या बकवास दिया है हुक। तो जुगाड़ लगाइए। अब जलाते हैं आग। बेड रेडी करते हैं पहले। स्लीपिंग बैग, ये रहा बर्तन मेरा, ये चाहिए था मुझे चाकू, ये रहा मफलर, ये रहा मेरी लाइट। अब सबसे पहला काम है आग जलाओ। और अब जलाते हैं आग। सबसे पहला काम है आग जलाइए। ये ढूंढेंगे मैच बॉक्स पहले। कहाँ रखी मैंने मैच बॉक्स। सबसे अच्छा काम है 20 रुपये का डीजल हो, डीजल और सीधा आग में। सबसे अच्छी आग चलती है ऐसे। ये नज़ारा लो इन वादियों का। अच्छी आग जली हुई है। मैं इन लकड़ी को ऐसे रखूँगा, थोड़ा थोड़ा जलते रहे। ये मज़ा है आग जलने के बाद। आग अच्छी जली है तो सबसे पहला काम है हाथ धोता मैं। अब एक काम और करता हूँ, सोलर इन बैटरी को भी लगा लेता टाइम से ही। दोस्तों शाम होने वाली है, उससे पहले अपना डिनर करते हैं बढ़िया सा। और धूप भी छुपने वाली है अब, बस कम से कम 5 मिनट और, उसके बाद तो अंधेरा हो जाएगा यहाँ। तो उससे पहले
बढ़िया से ऑमलेट बनाता हूँ मैं अपने लिए। बढ़िया पहला ब्रेड, गर्म हो जा ब्रेड। आग तो ठीक जली है, ऐसी बात नहीं, तो ये जलेगा ना जब। अब देखो दोस्तों, ये मत सोचो कि मुझे आग जलानी नहीं आती इसके बिना, ऐसा मत सोचते। बरसात सर्दियों में इतना दिक्कत नहीं है। मैंने तो ऐसा देखा है जल्दी जल्दी काम हो जाता है, इसलिए लेके आया मैं। एक ब्रेड ऑमलेट बना ही लेते हैं। बढ़िया से सोएंगे आज, देखते हैं इसको। बढ़िया ठीक हुआ, 2 नहीं डाले मैंने, 1 ही डाला। ये रहा अंडा, हम तो खा जाएंगे, हमारे लिए तो ठीक है। ओ हो, बच गए हो, वरना नीचे था। फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, मैं उठा के खा लेता। ये बन गया स्क्रैम्बल एग, ट्राई करते हैं। काफ़ी अच्छा लग रहा है। इन बादियों में बैठे हुए, आग जली हुई है बढ़िया। चम्मच है नहीं मेरे पास, तो मैं चाकू के साथ ही खा रहा हूँ। और पानी रख दिया मैंने गर्म होने के लिए, बस चावल डालूंगा, पुलाव। और उससे पहले लकड़ी को लेके आता हूँ मैं, इसको तोड़ूंगा मैं बीच से। ये जलेगा बढ़िया सा। इतना ठंड है, ओए हो हो, थोड़ा सा गलती हो गया। पर उससे पहले मुझे जलानी है बढ़िया सी आग। और मैं ऐसा करता हूँ कि कपड़े पहन लेता हूँ टाइम से, ठंड होने वाली है तो बॉडी को गर्म रखता हूँ। अभी काट रहा मैं प्याज को डालते पानी में बॉईल करेंगे बढ़िया से इसको स्टीम करके। फिर डालूंगा मैं टमाटर, फिर नमक। आग तो अच्छी जली है, आग का दिक्कत नहीं है। टमाटर है मेरे पास, सीधा डायरेक्ट। क्योंकि जब भी आपको कैंपिंग ट्रैवलिंग कुछ भी करना हो, कभी भी लग्जरी नहीं होनी चाहिए। आप जब तक मिट्टी से नहीं जुड़ोगे तब तक आप कैंपिंग नहीं कर पाओगे। सो मिट्टी से जुड़िए, फिर कहलाएंगे आप एक अच्छा ट्रैवलर, कमाल के ट्रैवलर। मैं दुआ करूंगा कि आप सब कैंपिंग करिए, घूमें, पर लग्जरी नहीं। अगर किसी को कैंपिंग करनी हो, लग्जरी नहीं होनी चाहिए। आपको जंगल की ओर जाना चाहिए, देखना पड़ता है जंगल में क्या क्या चलता है। ढक्कन लगाऊं उस पर, पहले मैं डालता हूँ हल्दी नमक, इनको डाल देता। पहाड़ों में घूमना ना, तो जंगल में बिना लग्जरी स्टफ से जीना सीखो। यही कहना है मेरा कि आप एंजॉय करो जंगलों में। लकड़ियों को उठाऊंगा, इनको भी जलाऊंगा बढ़िया से। देखते हैं यहाँ लकड़ी अगर होगी तो ठीक, वरना इन्हीं से काम चलाना पड़ेगा। यहाँ तो नहीं मिली मेरे को लकड़ी कोई, चलो कोई नहीं। काफ़ी लकड़ी है यहाँ भी मेरे पास। अभी देखते हैं क्या बन रहा है। वाह शानदार। और ये बन गया मेरा लाइट का जुगाड़। मैं चावल डालता हूँ इसके अंदर।
चावल डाल दिए मैंने और यहाँ की आग जलाता हूँ। हैं चेक, देखो थोड़ा थोड़ा तो ठीक ही लग रहा है। थोड़ा टाइम लगेगा और 15 मिनट। बस अब पानी डाल लूँ फिर रेडी है ये। लाइट जला लूँ, ये अब हुआ बढ़िया रोशनी। कहते हैं क्या, चलो ठीक है, ब्रेड खाऊंगा। चाय होती ना फिर मजा आता। देखता हूँ थोड़ी लकड़ी यहाँ निचली साइड क्या मिल जाए। छोटी लकड़ी चाहिए मुझे, बड़ी तो है बोनफायर वाली, वो नहीं चाहिए मुझे। मुझे चाहिए छोटी लकड़ियाँ। बड़ी लकड़ी तो काफ़ी है यहाँ, ये थोड़ा है नहीं काम का, मेरे को अपना ही खुखरी रखना पड़ेगा। मैं सोच रहा ट्राई करता इसका। देखो ये तो खुलने ही वाला है ना, ये तो खुलने ही वाला है, ये नहीं फ्लॉप। इससे तो छोटी मोटी टहनी लग रहा है मुझे, क्योंकि इसका काम ही नहीं है ये। नहीं देखते हैं खाने को। अब तो ठीक लग रहा है पहले से। तो ये थोड़ा गर्म हो गया तो इस साइड में चेक कीजिए, अच्छा दिख रहा है। खाएंगे थोड़ी देर बाद। अच्छा दिख रहा है पुलाव। ये पता किसकी तरह लग रहा है? ये लग रहा है पोहा। बताइए, लग रहा है ना पोहा। टेस्ट करता होने वाला है, बस दम लगाऊंगा इसको। 1-2 मिनट हो गया। मील रेडी हो चुका है, बस थोड़ा सा पानी बचा नीचे। 1-2 मिनट और, अब खाते हैं फिर सोते हैं। बढ़िया। अब सोते हैं थोड़ी देर बाद, आपको मिलते हैं सीधा अंदर। टेंट स्लीपिंग बैग भी रेडी है, अब सोते हैं और सुबह मिलते हैं आपको। वो देखो पहाड़ों को, खूबसूरत पहाड़, और धूप नहीं आई अभी। नीचे पूरा शहर, ठंड थी पर इतने भी नहीं कि रहा ना जाए। आधा घंटा और सो लेता मैं। ये था मेरा रूम आज के दिन का। थोड़ी देर और सो लेते हैं। और ठीक है, मिलते हैं। गुड मॉर्निंग मेरे दोस्तों, आग भी जल चुकी है सुबह सुबह। अभी तो धूप नहीं निकली, ठंड ठीक है, होगा -1 -2 के आसपास। आग चली ना, थोड़ा राहत मिला बॉडी में। ये आ गया हिमालयास। यहाँ धौलाधार रेंज खत्म होता है और इसे बीच चल पड़ता द ग्रेट हिमालयास। अभी धौलाधार रेंज है ये पूरा, और इसके बाद स्टार्ट होगा द ग्रेट हिमालयास, पीछे वाली बेल्ट। और ये रहा डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा, ये रहा डिस्ट्रिक्ट मंडी।
और वो रहा धर्मशाला, उस साइड है धर्मशाला। ये पालमपुर, ये बैजनाथ, ये चौंतला, ये बीड़ है नीचे पैराग्लाइडिंग साइट। वो सामने मेरे को आपको दिख रहा है वो मोनेस्ट्री है तिब्बतिन, वो भी तिब्बतिन मोनेस्ट्री है नीचे जाके। और इस साइड है बरोट, इस साइड है राजूंदा, ये रहा बिलिंग ऊपर। और वो देखो सुबह सुबह ही और कोई काम नहीं है, उड़ रहे हैं। और धूप आती हुई अब थोड़ा अच्छा लग रहा है धूप को देखकर सुबह सुबह। और यहाँ था काफी अच्छा है मौसम। धूप तो बादलों के पीछे चलेगी, बादल। चाय तो मैं ऊपर ही पी लूंगा ना मार्केट में, यहाँ से पैकिंग करूंगा और चाय जो पियेंगे ऊपर। 1-2 शॉट लूंगा मैं ऊपर, 1-2 शॉट, फिर चलेंगे घर। कुछ ज़्यादा दूर नहीं है घर, नजदीक ही है। धूप फिर से बादलों के पीछे छुप गई, पता नहीं कब आएगी अब फिर से धूप। धूप का वेट कर रहा है, कुछ है नहीं अंदर इतना कुछ खास। स्लीपिंग बैग है, नीचे कोई मैट्रेस नहीं, नीचे बिछाया था मैंने रेनकोट। ठंड लग रही थी नीचे से तो चलो इतना एडजस्ट करना पड़ता। आप कहीं लग्जरी रूम में नहीं आए जो आपको एक अच्छा सा मैट्रेस मिले, ऐसे ही काटना पड़ता है जंगलों में रात। वो दिख रहा मुझे एक ट्रैक नीचे, ये जंगल गांव के बीचों बीच, काफ़ी अच्छा दिख रहा है वो गांव यहाँ नीचे। क्या पता अभी दिख ही नहीं रहा होगा आपको, इस साइड है गांव, इस लोकेशन में। ट्रायल आएगा यहाँ से या ट्रैक ऐसे ऐसे घूम के फिर ये लोकेशन में यहाँ जाऊँगा मैं। मैं कल वहाँ सोच रहा था उस लोकेशन में जाने का। रेडी हो चुका है बैग और अब चलते हैं घर की ओर। अब कहते हैं अलविदा इस जगह को और मिलते हैं नेक्स्ट लोकेशन में। Bye.